हेलो गाइस, खान ऑटो वर्क में आपका स्वागत है। आज मेरे पास में आ चुकी है एक पल्सर DTSI जो कि डिजिटल है। मैं इसकी टेल लाइट चेंज करने वाला हूं, तो हमारे को सबसे पहले इसकी टेल लाइट खोलनी पड़ेगी। 10 नंबर के नट मिल जाएंगे जो कि इसके टूटे हुए हैं। मैं इसका जुगाड़ करूंगा और पीछे सीट हैंडल भी खोलेंगे जिसमें हमें 12 नंबर के बोल्ट मिल जाएंगे 4। तो पुरानी इसकी बैकलाइट देख लेते हैं आप, कितनी ज़्यादा बेकार हो चुकी है। पानी भर चुका था, इसमें टूट चुकी थी। तो अब इसमें फिट करता हूँ और मैंने ये पत्ती ले ली है। आप भी इस तरीके से जुगाड़ कर सकते हैं। अगर आप भी इस तरीके का कोई जुगाड़ कराना चाहते हैं, बाइक में कोई भी जुगाड़ हो वो कराना चाहते हैं, तो आ सकते हैं आप हिमाचल प्रदेश सोलन, ओल्ड DC ऑफिस, सर्कुलर रोड। तो ये भी बढ़िया हमारी काम कर रही है। तो थैंक यू। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें और अपने यार दोस्तों के पास ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दें जो कि इस वीडियो का लाभ उठा सकें। थैंक यू।